hard sound of G and soft sound of G। बहुत सिंपल है, आगे देखते हैं क्या है ये। When G followed by A, O, U and any consonant, it is hard G sound। इसका मतलब क्या है, जब G के आगे A आए या फिर O आए, U आए या फिर कोई कॉन्सोनेंट आए, कॉन्सोनेंट मतलब कुछ भी, L, R, D, V, जो भी कॉन्सोनेंट आता है, कॉन्सोनेंट होता है वो आएगा, या फिर A, O और U आएगा, तो G का साउंड हम ग प्रोनाउंस करेंगे। उसका साउंड क्या आएगा, ग। ठीक है, फिर से रिपीट करती हूँ। जब जी के आगे या जी के आगे नेक्स्ट लेटर ए, ओ, यू या फिर कोई भी कॉन्सोनेंट हो, तो जी का साउंड हम ग प्रोनाउंस करेंगे। उसका साउंड क्या आएगा, ग। नेक्स्ट क्या है, व्हेन जी फॉलोड बाय ई, आई एंड वाई, इट इज अ सॉफ्ट जी साउंड। ठीक है, तो जब जी के आगे ई, आई या वाई आएगा, तो ये कौन सा साउंड होता है, सॉफ्ट जी साउंड। और जो सॉफ्ट जी साउंड होता है उसका प्रोनाउंसिएशन ज आता है, ज। तो जो सॉफ्ट जी साउंड है उसका साउंड ज आएगा, और जो हार्ड जी साउंड है उसका साउंड ग आएगा। नेक्स्ट देखते हैं। जब जी के आगे ए आएगा तो भी ये जी का साउंड हम ग बोलेंगे। तो जी का साउंड, ये जो ग होगा ये किस में आएगा, हार्ड जी साउंड में। हार्ड जी साउंड का जो साउंड होता है वो ग होता है। देखेंगे जी के आगे ए लगा हुआ है तो ये जी का हम क्या बोलेंगे, ग। गेट। जी के आगे ए लगा हुआ है तो क्या बोलेंगे, ग। गेम। ये क्या हो जाएगा, गार्लिक। ग, जी के आगे ए लगा है तो ग, गार्लिक। जी के आगे ए लगा है तो क्या आ जाएगा, ग। गैस, गैप। जी के आगे ए तो ग, गार्डन। यहाँ पे देखेंगे जी के आगे ए लगा है तो ग बोलेंगे इसको, बिगैन। इसको क्या पढ़ेंगे, गैंग्स। जी के आगे ए लगा है तो ग, हार्ड जी साउंड, ग, गैंग्स। गैलॉप। ये क्या है, गेव। यहाँ पे ढूंढेंगे जी कहाँ है, यहाँ पर है जी। जी के आगे ए लगा है तो ग साउंड बोलेंगे, इसको बोलेंगे अगेन। इसको क्या पढ़ेंगे हम, गैलेक्सी, क्योंकि जी के आगे ए लगा हुआ है। ये क्या हो जाएगा हमारा, जी के आगे ए लगा है तो ग, गैलेक्सी। नेक्स्ट देखते हैं। जब जी के आगे ओ आएगा तो भी इसका साउंड हार्ड जी का आएगा। हार्ड जी साउंड का क्या होता है, ग। तो हम जी को ग, ग साउंड करेंगे, ग साउंड देंगे। जी के आगे ओ है, गॉसिप, गॉरिल्ला, गोट, गो, गोल्ड। जी का साउंड ग, गुड। एफ के आगे यहाँ पे बोलेंगे फॉग। यहाँ पर जी के आगे क्या है, ओ, ड्रैगन, ग बोलेंगे। यहाँ पर भी देखिए जी के आगे ओ लगा हुआ है तो इस जी का साउंड हम ग बोलेंगे। मैंगो। जी के आगे ओ लगा है तो ग, गूस। जी के आगे ओ, गोल। यहाँ पर देखिए जी को ढूंढेंगे, यहाँ है जी। जी के आगे ओ लगा है तो जी को हम ग बोलेंगे, ग साउंड करेंगे इसका, ईगो। अभी जी के आगे यू लगा है तो भी है हार्ड जी साउंड आएगा। और हार्ड जी साउंड क्या होता है, ग। तो यहाँ पे देखिए जी के आगे यू, गम। जी के आगे यू, जी को हम बोलेंगे, जी का साउंड आएगा ग, गिटार। जी के आगे यू तो जी का साउंड ग, गेस्ट, गल्प। यहाँ पे देखेंगे जी कहाँ है, जी यहाँ पर है तो जी के आगे यू तो जी का, इस जी का साउंड आएगा ग, फिगर। यहाँ पर जी को ढूंढेंगे, यहाँ पे जी है, इसकी नेक्स्ट है यू तो जी के आगे यू है तो ग, अगस्त। जी के आगे यू, गैस, ग्वावा, गाइड, गार्ड, गट। जी के आगे यू, गिल्ट। ओके।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जब जी के आगे जी किसी कॉन्सोनेंट को फॉलो करता है, जी के आगे कोई कॉन्सोनेंट आता है तो भी हम जी का साउंड ग ग प्रोनाउंस करते, ग बोलते हैं। ओके, देखिए जी के आगे आर कॉन्सोनेंट है तो ग्रीन, ग्रास। जी के आगे आर ग्रेट, ग्रो। कॉन्सोनेंट है जी के आगे ग्लास, ग्लोब। यहाँ पे देखिए जी के आगे आर कॉन्सोनेंट है तो फिर एग्री। जी के आगे एल कॉन्सोनेंट है तो जी का साउंड ग, ग्लांस, ग्लो, ग्रेड, ग्रेन, ग्लू, ग्रिल। जी के आगे आर, आर कॉन्सोनेंट होता है, ग्राम, ग्लूकोज। तो हम जो हार्ड जी साउंड होते हैं उसमें 4 हमको ध्यान रखना है कि जी के आगे ए, ओ, यू या फिर कॉन्सोनेंट आएगा तो हम इसका, ये हमारा हार्ड जी साउंड होता है। और हार्ड जी साउंड उसको क्या कैसे साउंड प्रोनाउंस करते हैं, कैसे साउंड देते हैं उसको, ग ग का साउंड देते हैं। नेक्स्ट देखते हैं। जब जी के आगे आई, ई या वाई आता है तो जी का साउंड ज आएगा, ठीक है। और ये हमारा सॉफ्ट जी साउंड होगा। तो सॉफ्ट जी साउंड क्या होता है, ज। जी को हम ज साउंड देते हैं। तो जी जब ई को फॉलो करता है तो जी का साउंड ज आता है। देखिए यहाँ पर हमने जी के आगे ई है या तो हम इसको ज बोलेंगे। अभी हम ग नहीं बोलेंगे तो हम बोलेंगे फ्रिज, इसको बोलेंगे ब्रिज, लार्ज। ठीक है, यहाँ पे देखिए जी के आगे ई है तो जी को हम ग नहीं बोलेंगे, ये सॉफ्ट जी साउंड है। और सॉफ्ट जी साउंड का साउंड क्या आता है, ज, जर्म्स। यहाँ पे देखिए ये है जी, जी के आगे ई है तो बोलेंगे एज। यहाँ पे जी ढूंढेंगे, जी देखिए यहाँ पर है तो उसको भी ज बोलेंगे, कैबेज। यहाँ पर क्या है, यहाँ है जी, स्टेज। जी के आगे ई, केज, पेज। जी के आगे ई तो बोलेंगे कॉटेज। देख रहे हैं आप, जी के आगे ई लगा है तो हम ज बोल रहे हैं, इसको ग नहीं बोल रहे हैं। यहाँ देखिए हम इसको क्या पढ़ते हैं, वेजिटेबल। जी के आगे ई तो ज। यहाँ पे ये देखिए यहाँ पर ना दोनों है, यहाँ पे हार्ड जी साउंड भी है और सॉफ्ट जी साउंड भी है। जी के आगे ए लगा हुआ है तो हार्ड जी साउंड, इस जी को क्या बोलेंगे, ग। और यहाँ पर इस जी को क्या बोलेंगे, ज, क्योंकि इसके जी के आगे ई लगा हुआ है तो ये सॉफ्ट जी साउंड है। अब इसको कैसे पढ़ेंगे, गारबेज, गारबेज। इसको ये ग है और ये है ज, इसको ग प्रोनाउंस करेंगे, इसका साउंड ग आएगा और इसका प्रोनाउंसिएशन ज आएगा। तो ये इसका प्रोनाउंसिएशन क्या हो जाएगा, गारबेज। इसको कैसे बोलेंगे, जी कहेंगे जेंटली, ज, जेंटलमैन, जीई ज, जेंट्स। यहाँ पे देखिए ई को ढूंढेंगे, ये है, जी कहेंगे ई है तो ज, एज। जी कहेंगे ई, ज, पेज। इसको कैसे पढ़ेंगे, जी कहेंगे ई लगाए तो डेंजर। तो ध्यान रखिए जहां भी जी के आगे ई आता है तो फिर हम उसको ज बोलेंगे, ग नहीं बोलेंगे। नेक्स्ट देखेंगे, जब जी के आगे आई आएगा तो भी जी का साउंड ज आएगा और ये क्या हो जाएगा हमारा सॉफ्ट जी साउंड। ठीक है, देखते हैं। जी के आगे आई लगा हुआ है, जिराफ। जी के आगे आई, जायंट, जिंजर। जी के आगे आई, डिजिटल। जी के आगे आई, ज, रिजिड। जी के आगे आई, मैजिक। यहाँ पे देखेंगे जी के आगे आई, लॉजिक। जी के आगे आई, जी का साउंड ज, एंजिन। जी के आगे आई, जी का साउंड ज, रीजन। नेक्स्ट देखेंगे, जब जी के आगे वाई आता है तो भी ये सॉफ्ट जी साउंड आएगा। सॉफ्ट जी साउंड क्या आएगा, ज। सॉफ्ट जी साउंड होता है वो ज होता है। यहाँ पे देखिए जी के आगे क्या है, वाई, तो क्या हो जाएगा, एनर्जी। जी के आगे वाई, अपोलॉजी। इस जी को भी इस ज बोलेंगे क्योंकि इसके आगे भी जी के आगे क्या आ रहा है, वाई।
तो क्या बोलेंगे? जिप्सी। जी कहेंगे वाई, जी का साउंड ज, जिप, जिम, जिम्नास्टिक। देखिए जी कहेंगे वाई, जिम्नास्टिक। यहां पर जी कहेंगे वाई, ज साउंड आएगा एलर्जी। यहां पर जी कहेंगे वाई, एनर्जी। ठीक है, अभी देखिए यहां पर जी कहेंगे वाई, यहां पे देखिए, और यहां पर भी क्या है? जी कहेंगे ई। तो जी कहेंगे ई, ये भी हमारा जब जी के आगे ई आता है तो भी सॉफ्ट जी साउंड होता है, और जब जी के आगे वाई आता है तो भी सॉफ्ट जी साउंड आता है। तो ये भी ज इसको बोलेंगे, इस जी को, और इस जी को भी ज बोलेंगे। तो क्या पढ़ेंगे इसको? जियोलॉजी। कुछ एक्सेप्शंस हैं, ठीक है, मैंने यहाँ पर कुछ एक्सेप्शंस मेंशंस किए हैं, और भी हैं जो रूल्स को फॉलो नहीं करते। अभी देखिए यहाँ पर क्या है? जी के आगे ई है, तो जी के आगे ई है तो इसका ज साउंड आना चाहिए, लेकिन नहीं, इसको बोलेंगे बिगेस्ट। सेकेंड देखिए, जी के आगे आई है तो ये भी सॉफ्ट जी साउंड होना चाहिए, जी का साउंड ज आना चाहिए, तो इसको जिफ्ट नहीं पढ़ते, इसको पढ़ते गिफ्ट। जी के आगे आई है तो भी इसको क्या पढ़ते हैं हम? गर्ल। इसको हम जी को ग बोलते हैं, ठीक है। ये इसको पढ़ते हैं ईगर। जी के आगे ई लगाओ तो भी हम इसको पढ़ते हैं ग, ईगर। बिगिन, जी के आगे आई लगा है फिर भी हम इसको जी का साउंड ज नहीं बोलते, बिजिन नहीं बोलते, बिगिन बोलते हैं। देखिए जी के आगे ई लगा है फिर भी हम इसको क्या पढ़ते हैं? फिंगर। ये क्या है? टारगेट। जी के आगे ई लगा है तो भी हम इसको ग बोलेंगे, ठीक है, टारगेट। गिल्ड, इसको गिल्ड बोलेंगे, जीईटी, गेट। जी का साउंड हम ग बोल रहे हैं, गेट। बिगिन, जी के आगे आई, बिगिन। GIVE, जी का साउंड गिव, ज आना चाहिए, लेकिन नहीं, यहां पर भी इसको भी हम गिव बोलते हैं, जिव नहीं बोलते, गिव। फॉरगेट, ठीक है। तो ये हमारे कुछ एक्सेप्शंस थे, और भी एक्सेप्शंस हैं, आप ढूंढिए उन एक्सेप्शंस को जिसमें जी के आगे आई या ई लगा हुआ फिर भी हम इसको ग बोलते हैं। ऐसे आप ढूंढ के लाइए एक्सेप्शंस। ओके, थैंक यू। आई होप कि आज का वीडियो आपको पसंद आया हो, और हार्ड जी साउंड और सॉफ्ट जी साउंड क्या होता है वो भी आपको समझ में आए हो। ठीक है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, शेयर भी करिए। थैंक यू।